या इमाम ज़मां, या इमाम ज़मां, या इमाम ज़मां, या इमाम ज़मां। I would like to introduce our next speaker, who is Hujjatul Islam, Maulana Qalb-e Sadiq Khan, Sultanpuri Sahab. Let me introduce him, a little about him. Hujjatul Islam Maulana Qalb-e Sadiq Khan Sultanpuri Sahab belongs to a well-known family from Sultanpur, UP, India. He is the son of Janab Asadullah Khan Sahab, who was a well-known personality in his local community and who actively provided various religious services to the Shia of his village. He has previously been a student of the Hauz-e-Ilmiya Amir al-Mu'mineen in Najafi House. In 1989, he went to Qom for higher religious studies. From 1989 to 2008, he studied at Qom 19 years, Mustafa University, and got his graduation, Fazilul Tehsin, from the same university. He has studied Dars-e-Kharij for 9 years. During his stay in Qom, he had an opportunity to study under Ayatollah Wahid Khurasani, Ayatollah Fazil Lankarani, and very closely under Ayatollah Ali Akbar Mazandarani. Presently, Maulana Qalb-e Sadiq Khan Sahab is providing his service as a principal of Hauz-e-Ilmiya Imam Hadi Alayhi Salam since 2008 under the guidance of Ayatollah Muhammad Baqir Misbah Musavi in Taloja, Thane, Maharashtra. In India, he thus heads the team of religious scholars imparting religious training to the next generations of religious scholars of our community. Maulana Qalb-e Sadiq Khan Sahab is a well-known orator and has been reciting majlis in Urdu for the last 35 years. He also keeps himself busy by translating Arabic books into Urdu. He is also regularly invited as a guest for Islamic scholars by various channels, national and international. And now with a loud salawat, I would like to call Hujjatul Islam Maulana Qalb-e Sadiq Khan Sultanpuri Sahab to enlighten us with his lecture on the 12 talk program. And his topic will be, will Imam Mahdi go against the Quranic ayat, lakum dinakum waliyadeen? A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا لا سيما الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر صلوات الله وسلامه عليه أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَّ دِين ارشاد پروردگار ہے سورہ کافرون کی آخری آیت میں تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے عنوان یہ دیا گیا ہے جیسا کہ بھی آپ نے ملاحظہ کیا کہ امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف جب تشریف لائیں گے تو کیا آپ اس آیت کے خلاف اقدام کریں گے یہ سوال ہے اس سوال کا جواب دینے کے لیے سب سے پہلے آپ کی خدمت میں اس آیت کا صحیح مفہوم پیش کر دوں آیت کا تو ترجمہ معنی میں نے ابھی کر دیا اور آپ لوگوں کے بھی ذہنوں میں یہی معنی ہے لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِين تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے ہے
इस आयत का जो मफहूम आम तौर पर जहनों में पाया जा रहा है वो ये कि अल्लाह ताला ने गोया यहाँ पर इंसानों को ये इख्तियार दे दिया, या यूं कहूँ कि उस वक्त जो कुफार नबी अकरम के मुकाबले में आए थे और ये कह रहे थे कि एक साल आप हमारे खुदाओं की पूजा करें, परस्तिश करें, इबादत करें और एक साल हम आपके खुदा की इबादत करेंगे, लेकिन नबी अकरम ने कोई जवाब नहीं दिया। ये सूरह काफिरून नाजिल हुआ। सूरह काफिरून में जो आया है वो मफहूम यही है कि ऐ पैगंबर, इन कुफार से कह दीजिए कि मैं तुम्हारे खुदाओं की इबादत नहीं कर सकता और न तुम हमारे खुदा की इबादत कर सकते हो और न मैं तुम्हारे खुदाओं की इबादत करने वाला हूं और न तुम मेरे खुदा की इबादत करोगे। लकुम दीनुकुम वलिया दीन, तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए, मेरा दीन मेरे लिए। क्या इससे इख्तियार दिया जा रहा है? आयतुल्ला मकारिम शिराजी ने अपनी तफसीर की किताब तफसीर नमूना में इस बात को वाजे कर दिया कि लोगों के जहनों में जो ये मफहूम पाया जा रहा है कि तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए, यानी तुम अदियान में से जिस दीन को चाहो इख्तियार करो। ये मफहूम आम तौर पे इसीलिए हम लोग भी आपसी गुफ्तगू में ये कह देते हैं लकुम दीन हुकुम वलिया दीन। आयतुल्ला मकारिम शिराजी फरमाते हैं अगर ये मफहूम लिया जाएगा तो इससे बुत परस्ती का जायज होना लाजिम आता है कि गोया अल्लाह ताला ने बुत परस्ती को जायज कर दिया, जिसकी वजह से ये कह रहा लकुम दीनुकुम, यानी तुम अपने दीन पर साबित कदम रहो और मैं अपने दीन पर साबित कदम रहूं, जबकि ये मुमकिन नहीं है। आयतुल्ला मकारिम शिराजी जवाब में फरमाते हैं इस आयत का मफहूम ये नहीं कि तुम अपने दीन पर साबित कदम रहो और मैं अपने दीन पर साबित कदम रहूं, बल्कि फरमाते हैं कि ये आयत मकाम तहदीद में है, मकाम तहकीर में है, मकाम धमकी, यानी अल्लाह ने गोया डराया है, धमकी दी है। लकुम दीनुकुम, तर्जुमा यूं किया है लकुम दीनुकुम, तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए, यानी अनकरीब तुम अपने दीन के बुरे नताएज को पा जाओगे, बुरे अंजाम तक पहुंच जाओगे, अपने दीन के मजर्रात, अपने दीन के नुकसानात तक तुम पहुंचोगे। यानी गोया यहां पर तहकीर की है, यहां पर तहदीद की है, धमकी दी है। ये एक जवाब आयतुल्ला मकारिम शिराजी ने बयान फरमाया, यानी इससे इस आयत से इख्तियार नहीं दिया है कि तुम अदियान में से जिस दीन को चाहो इख्तियार कर लो। फिर उसके बाद फरमाते हैं इस आयत के अंदर इल्मी गुफ्तगू है, इस आयत के अंदर एक लफ्ज महजूफ है, एक लफ्ज हस्फ है, एक लफ्ज तकदीर में है, यानी लकुम दीनुकुम वलिया दीन में लकुम जजाओ दीनकुम वली जजाओ दीनी, तुमको तुम्हारे दीन की जजा मिलेगी, तुमको तुम्हारे दीन के नताइज मिलेंगे और मुझको मेरे दीन की जजा मिलेगी। तो बस पता ये चला कि लफ्ज जजा एक तकदीर में है, या ये कहते हैं आयतुल्ला मकारिम शिराजी कि यहां पर कोई भी लफ्ज तकदीर में ना माना जाए, कोई भी लफ्ज हस्फ न माना जाए, बल्कि दीन खुद जजा के माना में है। हम कहते नहीं है मालिकी यौमिद्दीन, दीन यानी रोजे जजा का मालिक, यही तो हम तर्जुमा करते हैं मालिकी यौमिद्दीन, अल्लाह कौन है जो रोजे जजा का मालिक है, हम ये तर्जुमा करते हैं। लिहाजा कहते हैं कि कोई लफ्ज यहां पर हस्फ या तकदीर में रखने की जरूरत नहीं है, बल्कि दीन जजा के माने में है। तो इसका तर्जमा यह हो जाएगा तुम अपनी जजा हासिल करोगे और मैं अपनी जजा हासिल करूंगा, लकुम दीनुकुम वलिया दीन। तो ये एक जवाब हो गया कि यहां पर इस माना में है ही नहीं है
कि ये कहा जाए कि इमाम जमाना इस आयत के खिलाफ इकदाम करेंगे, इमाम का काम इस आयत के खिलाफ होगा। इससे ये वाजे हो गया कि जो हमारे जहनों में मफहूम मौजूद है ये गलत मफहूम मौजूद है। लेकिन अगर फर्ज कर लीजिए कि यही मफहूम है तो क्या इमाम जमाना इस आयत के खिलाफ अमल कर लेंगे? जो आमतौर पर मफहूम पाया जा रहा है इसको अगर हम फर्ज कर लेते हैं, तस्लीम कर लेते हैं, वैसे तो ये गलत है वरना बुतपरस्ती लाजिम आती है। अगर तस्लीम भी कर लिया तो इसका भी जवाब दिया है उलमा ने कि आयत आयत लकुम दीनुकुम वलिया दीन, जब आयत जिहाद नाजिल हुई यह आयत नस्ख हो गई। बहुत सी आयतें कुरान मजीद में हैं कि कौन सी आयत नासिख है, कौन सी आयत मनसूख है, किस आयत ने किस आयत को नस्ख किया नहीं जानते हम। लेकिन इमाम जमाना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ जब तशरीफ लाएंगे तो वो बताएंगे कि कौन सी आयत नासिख है और कौन सी आयत मनसूख है। तो आयत जिहाद के नाजिल होने के बाद अगर ये मफहूम लेते भी हैं कि नबी अकरम ने कहा लकुम दीनुकुम वलिया दीन, यानी तुम अपने दीन पर साबित कदम रहो, हम अपने दीन पर साबित कदम रहे, अगर हम इस मफहूम को लेते भी हैं तो ये आयत कब तक रही? ये आयत उस वक्त तक रही जब तक कि आयत जिहाद नाजिल नहीं हुई। लेकिन आयत जिहाद के नाजिल हो जाने के बाद यह आयत नस्ख हो गई। और दूसरा जवाब यह कि इमाम जमाना क्या इस आयत के खिलाफ जाएंगे? हरगिज नहीं, इमाम जमाना कभी किसी आयत के खिलाफ नहीं जाएंगे। बल्कि इसका जवाब यह है कि इमाम जमाना जब तशरीफ लाएंगे, जब जहूर फरमाएंगे, तो अब इस आयत पर अमल नहीं होगा। लकुम दीनुकुम वलिया दीन की अब बात नहीं होगी। यह आयत तवज्जो है, गौर से सुनिए, इल्मी थोड़ी गुफ्तगू है। यह आयत अब मैदान अमल में नहीं आएगी। बल्कि कौन सी? वो आयत जो इमाम जमाना के सिलसिले में नाजिल हुई है वो मैदान अमल में आएगी। वो कौन सी आयत है? सूरह सफ की आयत नंबर 8 और 9 में इरशाद हो रहा है हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले वलौ करिहल मुश्रिकून, कि अल्लाह ये फरमा रहा है खुदा वो है कि जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि रसूल दीन हक को तमाम अदियान पर गालिब बनाए, दीन हक को तमाम अदियान पर गालिब बनाए। तो बस पता ये चला कि अल्लाह ताला ने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ इसलिए भेजा ताकि दीन हक यानी दीन इस्लाम को तमाम अदियान पर गालिब बनाए, यानी तमाम अदियान पर दीन इस्लाम गालिब आए, दीन इस्लाम का गलबा हो। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या ऐसा कोई जमाना आया? नबी अकरम के जमाने में दीन इस्लाम तमाम अदियान पर गालिब हुआ? मौलाए कायनात के जमाने में दीन इस्लाम तमाम अदियान पर गालिब हुआ? इमाम हसन, इमाम हुसैन, दीगर अइम्मा के जमाने में क्या दीन इस्लाम तमाम अदियान पर गालिब हुआ? बस इससे ये पता चला कि अभी तक दीन इस्लाम तमाम अदियान पर गालिब नहीं हुआ है, जबकि अल्लाह फरमा रहा है उसने इसलिए भेजा है हिदायत और दीन हक के साथ ताकि रसूल दीन हक को तमाम अदियान पर गलबा अता करें। लेकिन अभी तक गलबा नहीं हो सका है। लिहाजा अली इब्राहिम कुम्मी ने अपनी तफसीर की किताब तफसीर कुम्मी में फरमाते हैं फइन्नहा नज़लत फिल क़ाइम मिन आल मुहम्मद, ये आयत नाजिल हुई है किसकी शान में? लिखते हैं क़ाइम आल मुहम्मद की शान में नाजिल हुई है। और इसी तरह से अबू बसीर ने इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से रिवायत की है, मुझे थोड़ा ज्यादा टाइम दीजिएगा ताकि मैं अपना मकसद पेश कर सकूं, क्योंकि सवाल नहायत अहम है लिहाजा जवाब भी उसके लिए वैसा ही होना चाहिए। छठे इमाम फरमाते हैं, कसम खा के फरमा रहे हैं, वल्लाहि मा नज़लत तावीलुहा बादो, इस आयत की तावील अभी तक खुदा की कसम नाजिल नहीं हुई है। किस आयत की तावील? यही कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल को
हिदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि दीन हक को तमाम अद्यान पर गालिब बनाए। वला यंजलु तावीलुहा हत्ता यखरुजल कायम, और कायम के जुहूर फरमाने से पहले, कायम के खुरूज करने से पहले, कायम के तशरीफ लाने से पहले इस आयत की तावील नाजिल हो भी नहीं सकती। और फिर फरमाते हैं फ़ाइदा खरजल कायमों, और जब हमारा कायम तशरीफ लाएगा, खुरूज करेगा, लम यबका काफिरुन बिल्लाहिल अजीम वला मुशरिकुन बिल इमाम इल्ला करहा खुरूजहू, जब हमारा कायम तशरीफ लाएगा उस वक्त जमीन पर कोई काफिर नहीं होगा, उस वक्त जमीन पर कोई मुशरिक नहीं होगा। अगरचे काफिरों को, मुशरिकों को यह बात नागवार है, यानी इमाम का आना कि इमाम आए। और फिर उसके बाद छठे इमाम फरमाते हैं हत्ता अन लौ कान काफिरन औ मुशरिकन फी बत्न सखरतिन, यहां तक कि अगर कोई काफिर या कोई मुशरिक किसी पत्थर के नीचे छुपा होगा, पत्थर के अंदर होगा, लकालत वो पत्थर इमाम को आवाज देगा इस अंदाज से, या मोमिनो फी बतनी काफिरुन फक्सिरनी वक्तुलहु, ए मोमिन मेरे अंदर काफिर छुपा हुआ है, आप मुझे तोड़े और मुझको तोड़ने के बाद काफिर को कत्ल कर दें। बस पता यह चला कि काफिर कहीं छुप नहीं सकेगा, जहां पर छुपेगा वो चीज ऐलान करेगी, आवाज देगी, इमाम को पुकारेगी कि मेरे अंदर काफिर छुपा हुआ है, मेरे अंदर मुशरिक छुपा हुआ है। इमाम काफिर को कत्ल करेंगे, मुशरिक को कत्ल करेंगे, मुनाफिकीन को कत्ल करेंगे, जालिमीन को कत्ल करेंगे। लेकिन अब सवाल यह पैदा होता है, क्या इमाम आने के बाद इसी तरह से कुफारों, मुशरिकीनों, मुल्हिदीनों, जालिमीन को तहे तेक करना शुरू कर देंगे? नहीं, इमाम के लिए है यसीरु बिसीरत जद्दे, इमाम अपने जद की सीरत पर चलेंगे जो इनके जद की सीरत थी। यानी इमाम पहले मुजाकिरा करेंगे, वाजो नसीहत करेंगे, मौइजा करेंगे, खुतबा देंगे, उन्हें तालीम देंगे, उन्हें सिखाएंगे। जब वो इसके बाद भी ईमान नहीं लाएंगे, रिवायत में है दलाइल पेश करेंगे, बुरहान पेश करेंगे, मोजजात पेश करेंगे। ये सब जो मोजजात हैं कि जब आप तशरीफ लाएंगे तो आपके पास रसूल खुदा का परचम होगा, हजरत मूसा का असा होगा और हजरत सुलेमान की अंगूठी होगी, और आपके पास ताबूत सकीना होगा, और आपके सर पर सफेद बादल साया फिगन होगा जब आप तशरीफ लाएंगे। यहां तक कि सैयद हसनी जब आकर के आपसे कहेंगे कोई मौजजा पेश कीजिए, तो उस वक्त इमाम आसमान की तरफ देखेंगे और देखने के बाद इशारा करेंगे, एक परिंदा आएगा आपके हाथ पर बैठ करके आपकी इमामत की गवाही देगा। यह सब किस लिए होगा? यह सब इमाम इसलिए पेश करेंगे ताकि इमाम पर ईमान ले आए, खुदा की वहदानियत के कायल हो जाए। रिवायात में आया है इमाम जब जुहूर फरमाएंगे उस वक्त बहुत से कुफार और मुशरिकीन खुद आपस में जंग करके खत्म हो चुके होंगे, और बहुत से बलाओं की बिना पर, बीमारियों की बिना पर खत्म हो चुके होंगे। जो बाकी बचे होंगे उनको इमाम इस तरह से मोजजात और दलाइल के जरिए से बुलाएंगे, बहुत से मोजजात और दलाइल को देख करके इमाम की इमामत पर ईमान ले आएंगे। लेकिन जो हरामजादे होंगे, लेकिन जो वलदुज़्ज़िना होंगे, वो इमाम के मुकाबले में तलवार खींच करके आ जाएंगे। यानी बस पता ये चला कि इमाम खुद कत्ल करने नहीं जाएंगे किसी काफिर, किसी मुशरिक, किसी मुनाफिक को, बल्कि ये खुद तलवार खींच कर इमाम के मुकाबले में आएंगे। जब इमाम के मुकाबले में आएंगे तब इमाम उन्हें कत्ल करेंगे। यसीरु बिसीरत जद्दे, इमाम अपने जद की सीरत पर चलेंगे। आपके जद की सीरत क्या थी? जंगे नहरवान में क्या हुआ? मौला ने जंगे नहरवान कब लड़ी है? मौला ने जंगे नहरवान उस वक्त लड़ी, पहले खवारिज,
कूफे में आते थे, आने के बाद नमाज जुमा के अंदर हंगामा करते थे, शोर शराबा करते थे, नारा बुलंद करते थे, मौला के को बुरा भला कहते थे। जब मौला के चाहने वाले खवारिज के मुकाबले में तलवार खींचते थे, जंग करना चाहते थे, मौला अपने चाहने वालों को रोक देते थे, मौला मना कर देते थे, नहीं जंग न करो, छोड़ दो, इन्हें जाने दो। खवारिज इसी मकसद से आते थे ताकि इधर से जब तलवार खींची जाए तो ये भी तलवार खींच के जंग करें, लेकिन मौला अपने चाहने वालों को रोक देते थे। फिर वो लोग चले गए, फिर इसी तरह से दोबारा आए, फिर यहां तक कि मौलाए कायनात खुद खवारिज के दरमियान में गए, मौइज़ा किया, नसीहत की, और मौला ने कहा तुम इस्तग़फार करो, अल्लाह कबूल करेगा। उन लोगों ने इस्तग़फार किया, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, कितने सारे खवारिज नहीं, 8,000 खवारिज ने इस्तग़फार किया और इस्तग़फार करके मौला के साथ आ गए। 4,000 जो खबीस थे, नापाक थे, वलदुज़्ज़िना थे, वो मौला के मुकाबले में तलवार लेकर आए। जब मौला के मुकाबले में तलवार लेकर के आए तब मौला ने जंग लड़ी है, जंगे नहरवान। इसी तरह से जंगे जमल में भी हुआ, मौलाए कायनात ने अपने 3 नुमाइंदों को भेजा कि मेरा खत जाकर पढ़कर सुना दो। वो 3 नुमाइंदे मौलाए कायनात की तरफ से गए, लेकिन अहले जमल ने उन तीनों को कत्ल कर दिया। जब उन तीनों को कत्ल कर दिया तब मौला ने अहले जमल से जंग लड़ी, और इसी तरह से जंगे सिफीन में आप देखते हैं कितने दिनों तक मौलाए कायनात और अमीर शाम में खतो किताबत थी, यानी मौला जंग शुरू नहीं करना चाह रहे थे, लेकिन जब दुश्मन खुद आ गया लड़ने के लिए तब मौला ने जंग लड़ी। बस पता ये चला कि इतना आपके जद की सीरत ये थी, रसूल खुदा की सीरत ये थी, जब किसी को भेजते थे अपने असहाब को, अपने सिपाहियों को कहीं जंग लड़ने के लिए, तो ये कह के भेजते थे कि पहले इस्लाम की दावत देना, अगर इस्लाम को कबूल न करे और जंग करने के लिए तैयार हो जाए, तुम्हारे मुकाबले में तलवार लेकर के आ जाए, तब तुम जंग करना। तो नबी की भी सीरत यही थी कि कभी किसी से खुद से जंग नहीं की, मौलाए कायनात की भी सीरत यही थी। इमाम जमाना जब तशरीफ लाएंगे, यसीरो बे सीरत जद्दे, अपने जद की सीरत पर चलेंगे, खुद से जंग नहीं करेंगे, इमाम जमाना किसी एक मुसलमान को भी कत्ल नहीं करेंगे। जो आपके मुकाबिल में आएगा आप उसे कत्ल करेंगे, आप नुमाइंदा बनकर आएंगे। किसके नुमाइंदे होंगे? 1,24,000 अंबिया और 11 अइम्मा के नुमाइंदे बनकर आएंगे। इसीलिए है कि दीन को कमाल किससे हासिल हुआ? दीन को कमाल इमामत से हासिल हुआ है, और इमामत को कमाल किससे हासिल होगा? इमामत को कमाल इमाम जमाना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ से हासिल होगा, और तमाम अंबिया की बेइज्जतों के लिए गायतुल गायात मुंतहा निहायात इमाम जमाना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ हैं। इसीलिए आपकी ज्यारत में यह जुमला आया है, अल मुंतहा इलैहि मवारिसुल अंबिया, तमाम अंबिया की मीरास आप पर आकर के खत्म होंगी। वह लदई है मौजूद उन आसारुल अस्फिया, और इमाम जमाना के पास तमाम अस्फिया के आसार मौजूद होंगे। इसीलिए छठे इमाम फरमाते हैं सैयदुन अल कायम, जब हमारा कायम तशरीफ लाएगा मुस्नदुन ज़हरहु इलल काबा, काबे की तरफ पुश्त करके खड़ा होगा और आवाज देगा, व यकूलो या माशर अल खलाइक, आवाज देगा ए लोगो सुनो, अलाउ मन अरादा अन यंदुरा इला आदम वशीस फहा अनादा आदम वशीस, जो चाहता है आदम और शीस को देखे, मैं ही आदम हूं, मैं ही शीस हूं। अलाउ मन अरादा अन यंदुरा इला नूह व वलद ही साम, जो नूह और उनके बेटे साम को देखना चाहता है, फहा अनादा नूह व साम, मैं ही नूह हूं, मैं ही साम हूं। अलाउ मन अरादा मन यंदुरा इला इब्राहिम व इस्माइल, जो इब्राहिम और इस्माइल को देखना चाहता है, मैं ही इब्राहिम हूं, मैं ही इस्माइल हूं। अलाउ मन अरादा मैं यंजुरा मूसा व यूशा, जो मूसा और यूशा को देखना चाहता है, मैं ही मूसा हूं, मैं ही यूशा हूं। अलाउ मन अरादा अन यंजुरा इला ईसा व शमऊन, जो ईसा और शमऊन को देखना चाहता है, मैं ही ईसा हूं, मैं ही शमऊन हूं। अलाउ मन अरादा मैं यंजुरा इला मोहम्मद व अली, जो मोहम्मद व अली को देखना चाहता है, हा अन
अनादा मोहम्मद व अली, मैं ही मोहम्मद हूँ मैं ही अली हूँ, अलाउ मन अरादा अयंदुरा इलल हसन वल हुसैन, जो हसन हुसैन को देखना चाहता है मैं ही हसन हूँ मैं ही हुसैन हूँ, अलाउ मन अरादा अयंदुरा इलल अइम्मा मिन वल्दिल हुसैन फअनादल अइम्मा, जो हुसैन की नस्ल से अइम्मा को देखना चाहता है मैं ही वो अइम्मा हूँ। और फिर उसके बाद फरमाते हैं अजीबू इलाउ मसअलती, तुमको जो कुछ भी पूछना हो आओ मेरे गिर्द इकट्ठा हो जाओ, मुझसे सवाल करो, जो तुमको जवाब दिया गया है वो जवाब मैं दूंगा और जो जवाब नहीं भी दिया गया है वो जवाब मैं तुमको अता करूंगा। इसीलिए है आपकी ज्यारत में हम पढ़ते हैं वह अशहदु अन्नका खाज़िनु कुल्लि इल्म, मैं गवाही देता हूं मौला आप हर इल्म के खजाना दार हैं, वह फातिकु कुल्लि रतकिन और हर गिरह के खोलने वाले हैं, और फिर उसके बाद जुमला है वह मुहक्किकु कुल्लि हक्किन और हर हक को पाए तकमील तक पहुंचाने वाले हैं, वह मुब्तिलु कुल्लि बातिल और हर बातिल का खात्मा करने वाले हैं। जब आप तशरीफ लाएंगे तो इस पर अमल करेंगे, यसीरु बिसीरत जद्दे, अपने जद की सीरत पर अमल करेंगे, खुद से इमाम कत्ल करने नहीं जाएंगे इमाम के मुकाबिल में आएंगे। इसलिए इमाम इस आयत लकुम दीनुकुम वलिय दीन के खिलाफ नहीं बल्कि इसके मुताबिक अमल करेंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आरिज़ा इसलिए खाके शिफा से लिखा है, जरूर होगी इनायत इमाम आखिर की।